अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका दोस्त होमियो डॉक्टर मोहम्मद यूनुस अली होमियो क्लिनिक की जानिब से एक नए उन्वान के साथ हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों, आज का मेरा उन्वान है खराटे लेना यानी स्नोरिंग। दोस्तों, नींद में सांस खींचने और बाहर निकालने के अमल के दौरान हमारी गर्दन और सर के नरम बाफ्तों टिश्यूज़ जो कि हमारे नाक के रास्ते, टॉन्सिल्स और मुंह के ऊपरी हिस्से में मौजूद होते हैं में आरामदेह हालत की वजह से हवा के गुजरने का रास्ता तंग हो जाता है, जिससे उनमें लर्जिश पैदा होती है जो खराटों की आवाज़ पैदा होने का बायस बनती है। दोस्तों, अगर मरीज़ मोटापे का शिकार है तो वज़न कम करके, अगर नज़ला ज़ुकाम वगैरह है तो सोने से पहले नाक को पानी से अच्छी तरह साफ़ करके और सोते वक्त करवट लेकर सोने से भी किसी कदर बेहतरी लाई जा सकती है। अब चलते हैं कुछ मेडिसिन की तरफ कि खराटे के लिए, किस कंडीशन के लिए कौन सी दवा है। दोस्तों, अगर तेज़ आवाज़ से और मुंह खुला रहता हो और खराटे आते हों तो उसके लिए बहुत ही बेहतरीन दवा है डलका मारा। तेज़ और खौफनाक आवाज़ से खराटे हों तो एपिस मेलिफिका बहुत ही बेहतरीन दवा है। सिर्फ सांस अंदर लेने पर खराटे हों तो आयोसेमस बहुत ही अच्छी दवा है। सांस अंदर लेने और बाहर निकालने पर भी खराटे हों तो ओपियम बहुत ही बेहतरीन दवा साबित होती है। दोस्तों, इसके अलावा 2-3 अद्वियात और हैं जिनमें लमियाना माइनर, नाजा, नक्स मस्काटा, ये बहुत ही अहम दवाएं हैं जो कि खराटों के लिए बहुत ही मुफीद साबित होती हैं। उम्मीद है दोस्तों मेरी आज की मालूमाती वीडियो आपको पसंद आई होगी, और जो लोग इस तरह के मसले का शिकार हैं कि रात को सोते वक्त खराटे लेते हैं और साथ दूसरे साथी उनके बहुत ही डिस्टर्ब होते हैं, उनके लिए बहुत ही मुफीद वीडियो है। उम्मीद करता हूँ आप इस पर अमल करेंगे और दुआ में याद रखेंगे। आपका हामी नासिर हो। अल्लाह।